आफ्टरनून, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए बहुत ही टेस्टी कुरकुरा और क्रिस्पी नाश्ता जो है आलू और सूजी से बना हुआ। तो आइए शुरू करते हैं अपना कुरकुरे आलू और सूजी से बना हुआ नाश्ता। सबसे पहले गैस ऑन कर लेंगे, एक कढ़ाई ले लेंगे और कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने के लिए रख देंगे। कढ़ाई हमारी अच्छे से गर्म हो चुकी है। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा ऑयल, लगभग 1 से 2 चम्मच टेबल स्पून ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म होने के लिए रख देंगे। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें डालेंगे हम 2 से 2.5 कप पानी। पानी को हम गुनगुना होने तक गर्म होने के लिए रख देंगे। इसमें डालेंगे 1 चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च, आधी छोटी चम्मच हल्दी। इसमें हम थोड़ी सी कस्तूरी मेथी डालेंगे क्रश करके। इसमें डालेंगे हम 1 कटोरी सूजी। सूजी को डालते समय याद रखें कि पानी को ज़्यादा उबालना नहीं है, थोड़ा सा गुनगुना होने पर ही इसमें सूजी डालें। उबलते हुए पानी में सूजी डालेंगे तो सूजी में गुठलियाँ पड़ जाएंगी। इसे 1 मिनट तक हमें ऐसे ही चलाना है जब तक सूजी कढ़ाई से बिल्कुल अलग ना हो जाए। इसको लगभग 1 मिनट तक ऐसे ही चलाते रहना है। देखिए सूजी हमारी बिल्कुल कढ़ाई से अलग हो चुकी है और एक अच्छा सा पेस्ट बन गया है। अब हम इसे एक थाली में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब इसको हम 10 से 15 मिनट तक ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब अपनी गैस ऑन कर लेंगे और एक कढ़ाई ले लेंगे। कढ़ाई में डालेंगे ऑयल, ऑयल को गर्म होने के लिए रख देंगे। जब तक हमारा तेल गर्म हो रहा है हम अपने सूजी में आलू मिक्स कर लेंगे। हमने 250 ग्राम आलू लिए थे जिन्हें हमने उबालकर और कद्दूकस कर रखा हुआ था। इसे हम अपने सूजी के मिक्सचर में मिक्स करेंगे। आलू और सूजी के मिक्सचर को अच्छे से मिक्स करना है और इसमें ज़्यादा मसाले ऐड नहीं करने हैं, वरना इसका फ्लेवर अच्छे से नहीं आता। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको मिक्सचर ज़्यादा पतला लगे तो आप इसमें थोड़ी सी सूखी सूजी भी मिक्स कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लगाकर आप इसको अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। तो हमारा आलू और सूजी का डो तैयार हो चुका है। देखिए हमारा एक अच्छा सा डो बनकर तैयार हो गया है। अब हम अपने हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और इसकी छोटी छोटी टिक्कियाँ बना लेंगे। आप इसे अपने हिसाब से कोई भी शेप दे सकते हैं। आप चाहे तो गोल भी बना सकते हैं, आप चाहे तो इसको ओवल शेप में भी बना सकते हैं। जैसी आपको पसंद हो आप उसको ऐसी शेप दे सकते हैं। तो हम इसकी गोल गोल टिक्कियाँ बना लेंगे। इसी तरीके से हम सारी टिक्कियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। इसी तरह से हमने अपनी सारी टिक्कियों को बनाकर रख लिया है। हमारा तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें डालेंगे हम अपनी टिक्कियाँ। अगर आपके घर अचानक से कोई गेस्ट आ जाए तो उसे आप इसे झटपट बनाकर खिला सकते हैं। इन्हें बनाने में लगभग 15 से 20 मिनट ही लगते हैं। अपनी टिक्कियों को हम हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। हमारी टिक्कियाँ एक साइड से सिक चुकी है। अब इसको पलटकर हम दूसरी साइड से भी अपनी टिक्कियों को हम क्रिस्पी होने तक सिकने देंगे। हमें अपनी टिक्कियों को गोल्डन ब्राउन होने तक सेकना है, अच्छे से क्रिस्पी होने तक सेकना है। मैंने यहाँ टिक्कियों को डीप फ्राई करा है। आप चाहे तो इन्हें शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है हमारी टिक्कियों पर। हमारी टिक्कियाँ अच्छे से सिक गई हैं। अब इन्हें हम अभी एक प्लेट में निकाल लेंगे। सूजी और आलू से बना हुआ ये नाश्ता बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में, और यह बच्चों को बहुत पसंद आता है क्योंकि इसमें ज़्यादा मसाले नहीं होते। आप इन्हें बच्चों को बनाकर खिलाइए, और चाहे तो आप इन्हें बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। एक प्लेट में हम अपनी टिक्कियों को सर्व कर लेंगे। इन्हें आप हरी चटनी और सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। तो बनकर तैयार है हमारा आलू और सूजी से बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता, जिसे आप सुबह ब्रेकफास्ट या फिर शाम को चाय के साथ कभी भी ले सकते हैं, या आपके घर कोई गेस्ट आए तो आप इसे झटपट बनाकर उन्हें खिला सकते हैं। ये बच्चों को आप टिफिन में भी दे सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। प्लीज़ इसे बनाकर ट्राई कीजिए घर पर। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मुझे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो मिलती हूँ मेरी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। ओके, बाय बाय।